करो मैम को ये स्पॉन्डिलाइटिस भी टिके अच्छी हम्प टी बाहर की अच्छी आ शोल्डरटा टिके राउंडेड अच्छी जल्दी क्लोज कर देखिले मैम जो गोड़ को आप जो पेन जाऊला एबे टिके रिलैक्स लागुची ना नहीं चलिकी टिके देखो बहुत रिलैक्स लागुची। ओके मैम कौन प्रॉब्लम होची आपनकर एक्चुअली बाय प्रोफेशन मो सॉफ्टवेयर डेवलपर तो मते बहुत टाइम सिस्टम अगर बसिया पड़छ तो मो स्पाइनल कॉर्ड ठो गोड़ पर्यंत बहुत पेन करछ। ओके मैम आपन तथापि केते समय दिन को बसिया पड़े 10 आवर ओके माने प्रोलॉन्ग सिटिंग रोचे एक्चुअली मैम कहे ना बेस समय बसिले हम स्पाइन जोड़ा अच्छी स्पाइन ऊपर प्रेशर आसे सब बड़े स्पाइन ऊपर प्रेशर आसे कहे ना बेले बेले हमर नर्व कंप्रेशन हो जाए एमती साइड जो नर्व बाहरी जाए नर्व कंप्रेशन हेले कहे ना हम गोड़ को पेन जाए ताको रेडिकुलर पाथवे माने रेडिएटिंग पेन कहती तो आप को टाइम रे बेसी पेन हो बेसी समय बसिले कि आगु को नइले को टाइम रे अधिक पेन होची बेसी टाइम बसिले पेन होची मैम केबे आपण पड़ी जाइथिले नहीं पड़ी ना तो से बसिया अधिक पेन हो एक्चुअली यहाँ मैम पोस्चर खराब आप पेन हुए एक्चुअली आप स्पाइनटा एक्चुअली एस सेप रहा कथा ठीक अच्छे तो आप जो प्रोलॉन्ग सिटिंग कर अंटाटा टी स्ट्रेट हो जाए मैम टी छिड़ा ही जातु बोली जातु तो आप अंटाटा ये जो लुम्बर स्पाइन कहते हैं आप स्ट्रेट हो प्रोलॉन्ग सिटिंग कर स्ट्रेट हो स्ट्रेट है कौन बस जातु स्ट्रेट है कौन टोटल बॉडी प्रेशर आप अंटा उपर पड़ू से आप डिस्कम्फर्ट फील हो नर्व टी माइल्ड कंप्रेशन अच्छी से गोड़ को भी पेन जाऊँ अच्छा तो फिर मते कोन करिया पड़िबो मैम आपको जो प्रॉब्लम अच्छी यहाँ हूँ आम दुटा जिन ठीक हो पार जोटा हूँ कायरोप्रैक्टिक हूँ फिजियोथेरापी कले मैम आप मसलटा रिलैक्स हम और कायरोप्रैक्टिक कले आप जो बोन अलाइनमेंट जो मिस अलाइनमेंट ये नर्वटा जो कंप्रेशन है साइड्रे तो सही कौन कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट था तो ठीक करदे जो फल कि आप नर्व जो कंप्रेशन है कंप्रेशन हेनी गोड़ को पेन रेडिएट हेनी और आपंकर नॉर्मल पोजिशन को सेटा पलि आसो आम ए मैम फिजियोथेरापी करवा फिजियोथेरापी पर आम एडजस्टमेंट करवा जो कि पचार केते कौन रिलीफ है ना निहाती जनइबी श्योर बट आपण कहया सर जो एस शेपटा माने मु ताले केमती बसिले तो मैम परफेक्ट पोस्चर एक्चुअली मैम कौन हुए ना आम हूँ केबे भी आम बसिया मनकर आप डेस्क जॉब कर माने केबे भी मैम स्ट्रेट होके बसी पारिबेनी स्ट्रेट होके बसले कौन हम ना स्पाइन बेसी पेन हो आप जो भी पोजीशन कंफर्टेबल से बस पारे जो कहते एमती बसिले असुविधा तो बसी पारे कि प्रोलॉन्ग से बसले असुविधा तापाई मैम केतटा मुझे एक्सरसाइज आपको शिखेदेवी जोटा कि होम एक्सरसाइज जमती बसला पर भी आप 15 ରୁ 20 मिनट डेली आफ्टर वर्क करूछन सेटा तो आगु को केबे एमती माने असुविधा होबे माने प्रिवेंशन हो सेटा मैं आपको शिखेदेवी मैम को फास्ट चेक करिया कोटी को मसल सब हम टाइट अच्छी तापर मैम को आम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करिया मैम टिके बुली जातु टिके मैम आगु को नुहतु फॉरवर्ड बेंडिंग सीधा जातु मैम सीधा स्ट्रेट साइड को बेंड करूँ नहीं दिस साइड साइड हाँ ओके एपट साइड को मैम बेंड करूँ बैक मसल एक्चुअली स्टिफ है पारास्पाइनल मसल जोटा कि आमर दी साइड मसल ये बहुत ही स्टिफ अच्छी जोटा कि आम स्पाइन को धरी रखे साहय करे आम ए होल स्पाइन ए मैम को एडजस्ट करवा कारण मैम को ये स्पॉन्डिलाइटिस भी टिके अच्छी हम्प टी बाहर की अच्छी और शोल्डरटा टिके राउंडेड अच्छी तो आम टोटल होल बॉडी एडजस्टमेंट करें नेक्स्ट पचारे मैम के कौन रिलैक्स लगे मैम सो जातु पूरा बॉडी पूरा रिलैक्स रखेंगे लगे देखो टी छोट बड़ अच्छे एडजस्टमेंट कले ठीक है बॉडी पूरा रिलैक्स रखिए पूरा ढीला एबे मैम टी चेक कले एक्चुअली मैम कौन है ना आम जो छिड़ा हो प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग करते गोटे साइड को सब आम छिड़ा जाऊ माने दीटा गोटे के आम ठिया होनी तो से हिप पाखर इम्बालांस हो जाए से मैम यहाँ पेट मारिक शो मैम टिके छाती उठा बॉडी पूरा रिलैक्स ढीला रखो
बसिया लेफ्ट ऊपर साइड को कर दो गोड़ मार ये हाथ दे ना बॉडी पूरा रिलैक्स रखो ढीला रखो ढीला ना मैम कौन आगू करते मुझे एमती क्लोज कर देखिए मैम जो गोड़ को आप जो पेन जाऊला एबे टिके रिलैक्स लागुच ना नहीं हाँ चली की टिके देखो बहुत रिलैक्स लाଗୁଛି ओके एक्चुअली मैम करे फिजियोथेरापी मसल रिलैक्स करेले आउ स्ट्रेचिंग करेले एबे कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेले मैम को टोटल एक्सपीरियंस हम क्लिनिक रो आसीबा आ जिबा भितरे पचारिबा केमती लागिला मैम आपन मते बहुत भल लागला लिटरली मोर एटा फर्स्ट एक्सपीरियंस थिला ओके आउ माने एते जंक लागेला मो बॉडी रो सब बॉडी पूरा स्टिफ थिला पूरा आपन स्टिफ थिला एबे मते बहुत रिलैक्स लागुची मु भी समस्त सजेस्ट करेब कि निहाती भाबे आसी कि एटी फिजियोथेरापी पई एडवाइस नियंतु सारंकर आउ बहुत गुड फील आउ मो पर्सनल व्यू मैम एक्चुअली जो माने माने अंटा पेन अछि बेसी प्रोलॉन्ग आईटी और बैंकर्स माने जो माने सिटिंग जॉब करछन से मानकर अधिक होय बेसी से माने कोन करछन ना टिके नेग्लेक्ट कर दे हां पेन अछि भाबी कि मेडिसिन गोटे गोटे खाइ दोछंती आ बेले बेले अधिक सिवियर होला पर ऑपरेशन करछंती जोटे कि हमर बिना मेडिसिन बिना ऑपरेशन एटी हम ट्रीटमेंट करछु जो माने ऑपरेशन करछंती मैडम जो माने देखुछन हम वीडियो बहुत जण देखुछन कि हम आसीबो डाउट रहउछंती तो तांको आपण कोन हम क्लिनिक को सजेस्ट करिवे ना नै मैम ऑब्वियसली सजेस्ट करिवे काहे कि ना हम किछि मेडिसिन नबा कि ऑपरेशन करिया ठो बहुत बेटर कि हम किछि एक्सरसाइज के स्ट्रेचिंग वगैरह करे कि हम निजो को ठीक कर परबा सो मो समस्त सजेस्ट करिवे निहाती भाबे आसंतु मते बहुत भल लागिला आपण माने भी निजे फील करंतु निजे रिव्यू दियंतु थैंक यू सो मच मैम मोस्ट वेलकम